ये छोटा सा किटन बिल्कुल घर जाना नहीं चाहता था, लेकिन उसका ओनर उसे जबरदस्ती ले जाने पर तुला हुआ था क्योंकि काफी देर हो चुकी थी। आखिर में ओनर ने ऐसा दिखाया जैसे वो उसे वहीं छोड़कर जा रहा हो, और फिर किटन के पास कोई चॉइस नहीं बची, वो उसके पीछे भाग पड़ा। घर पहुंचते ही ये नन्हा इतना जल्दी में था कि सीढ़ियों से लुढ़क भी गया। बाद में पता चला कि वो नाराज इसलिए था क्योंकि ओनर ने उससे ज्यादा खेला ही नहीं था। लेकिन जैसे ही ओनर कमरे में गया तो देखा कि ये छोटा किटन तो पूरे दिन की मस्ती के बाद गहरी नींद में सो रहा था। और अगर ये आप